हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। ये आप देखोगे स्क्रीन पे हमारा एक लैपटॉप आया हुआ है डेल का, जिसका मॉडल जो सीरीज है G3 सीरीज है। ये भी एक गेमिंग सीरीज की तरह होता है। इसमें आप ग्राफिक वगैरह का काम कर सकते हैं। 2 फैन वाली मशीन होती है। आप इसको ध्यान से सुनोगे तो इसमें एक आवाज़ आ रही है गूं गूं वाली। ये ज़्यादा भी हो जाती है इसकी, अभी तो बहुत हल्की आवाज़ आ रही है। ये ज़्यादा बढ़ भी जाती है आवाज़ इसकी। तो इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, इसमें फ़ैन की प्रॉब्लम होती है इनमें। यदि आप स्टार्टिंग जैसा ये पहला फेज है इसका, इसमें हम यदि लैपटॉप की सर्विस करा लेते हैं तो हमारे लैपटॉप की सर्विस के फ़ैन सर्विस में ही चल जाते हैं। अदरवाइज़ ज़्यादा टाइम हो जाता है या कुछ हो जाता है तो फ़ैन ख़राब भी हो जाते हैं और ये हमारी मशीन पर भी इफेक्ट करते हैं। तो ये आपको सर्विस टाइम पे करा लेनी चाहिए। जैसा कम आवाज़ आ रही है, इस टाइप की आवाज़ फ़ैन की होती है और ये डबल इसका फ़ैन है। यदि आपके पास भी लैपटॉप का कोई भी डेल का कोई भी गेमिंग लैपटॉप हो या ग्राफिक वगैरह का लैपटॉप हो तो उसकी क्लीनिंग